जैसे आप जानते हैं वी आर ऑल हियर फॉर द लेबल लाइफ फॉर द फर्स्ट टाइम वी आर हैविंग एन ऑफलाइन पॉपअप. जैसे आप सबको पता है कि द लेबल लाइफ डॉट कॉम इज़ एन ऑनलाइन शॉपिंग एक्सपीरियंस, बट फॉर द फर्स्ट टाइम हम ऑफलाइन कर रहे हैं एक पॉपअप यहाँ पे. एंड आई थिंक इज़ रियली नाइस एंड अ लॉट ऑफ फन बिकॉज जब भी आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो तो पता ही नहीं चलता है कि टच कैसा है, फील कैसा है, क्या खरीद रहे हो, कैसे लग रहा है, कैसे नहीं लग रहा है. सो आई थिंक एन अपॉर्चुनिटी लाइक दिस इज़ परफेक्ट फॉर अस बिकॉज यू कैन एक्चुअली कम सी द मर्चेंडाइज, यू कैन टच एंड फील द मर्चेंडाइज. जो आपको अच्छा लगे आप पिकअप कर सकते हैं, यू कैन ट्राई इट. सो एंड ऑल्सो वी गेट एन इमीजिएट डायरेक्ट फीडबैक फ्रॉम आर कस्टमर्स. सो इट्स अ वंडरफुल एक्सपीरियंस फॉर ऑल ऑफ अस एट द लेबल लाइफ. जी हाँ, डेफिनेटली मैं मिस कर रही हूँ बिकॉज वी आर लाइक अ थ्रीसम, अ लिटिल ट्रॉयका दैट वी हैव ओवर हियर. सो आई फील थोड़ा इनकम्प्लीट लगता है कि बिपाशा और सुजान नहीं है, लेकिन आई विल से हाई टू देम एंड आई एम गोइंग टू टेल देम दैट आई मिस देम. बट नेवरदलेस वी आर ऑल हियर फॉर एंड आई एम श्योर वेर एवर दे आर राइट नाउ दे आर वेरी मच विशिंग ईच वन ऑफ अस ऑल द वेरी बेस्ट. फिर भी हम मज़ा कर रहे हैं यहाँ पे. Well, I never knew what it is like to be an entrepreneur, but it feels great to be called an entrepreneur because I think over the years you always strive to want to do something different and something better. So yes, definitely it feels nice to be in a space that that I had absolutely no knowledge about. And more importantly, I think we have a fantastic team that works at the Label Life, and I think they're all they all help us be better entrepreneurs. That's what it is. जी हाँ, वी आर हम एक स्टाइल मास्टर क्लास भी कर रहे हैं एंड आई थिंक एवरीबडी हैज़ क्वेश्चंस. जब भी आप अपने क्लोजेट आप खोलते चेक करते हो कि क्या पहनना है, क्या नहीं पहनना है, कैसे लगना है, कैसे कौन से सीजन में क्या पहनना है, आई थिंक कलर्स कौन से आप पे सूट होता है. तो आई थिंक दैट्स इट्स अ परफेक्ट प्लेस टू हैव अ स्टाइल मास्टर क्लास वेयर आई कैन एक्चुअली गिव यू one-on-one tips on all the queries that you have, and I'm looking forward to having that one-on-one. Fashion ki definition. वैसे तो I don't have a definition for fashion. I think fashion एक बहुत ही personal और individualistic चीज़ होती है. I mean, जो आपको fashionable लगे शायद मुझे fashionable ना लगे, या and so I guess what looks good on you may not look good on me. So I think everybody's definition of fashion or being fashionable is very very personal and very different. I always like making my own friends, and I think with the Label Life, I think we have a great opportunity to start and make our own trends. We don't need to follow anybody. We make our own trends, and that's the best part. So I feel like I'm dressed today. I feel great that I can wear something from my label. I can actually say, okay, today I feel like wearing something that we have put together. So it's a great feeling. I think Arbaaz has already clarified it, so I don't know the exact. It is very silly for me to answer it, but I think jo bhi clarifications that need to be given, I think Arbaaz ne already given the clarification. Okay, thank you.
Thank you. You started a label life online person. What is the inspiration behind it? Inspiration, matlab, well, obviously, jab like-minded log, you know, saath mein aate, matlab, humne decide kiya tha ki hume kuch karna hai, and obviously the online space is a huge space, matlab, jahan bhi jaaye, jahan bhi dekho, bachche, matlab, middle-aged people, elderly people, sab, you know, online shopping karte. So we wanted to do something which was in that space, and we're really glad, and हमें वो करना था जहाँ पे एक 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 होलिस्टिक अप्रोच हो. व्हेन आई से होलिस्टिक आई मीन जब आप आते हो यहाँ पे एट द लेबल लाइफ डॉट कॉम, ये नहीं है कि सिर्फ कपड़े हैं वहाँ पे, देर इज़ ऑल काइंड्स ऑफ स्टफ़, देर इज़ होम वेयर, देर आर क्लोथ्स, देर आर शूज, देर आर एक्सेसरी, सब कुछ है वहाँ पे. सो वी वॉन्ट टू डू समथिंग जहाँ पे सबके लिए हम थोड़ा बहुत मतलब सबको दिमाग में रखते हुए हमने कुछ किया. और एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इट्स अफोर्डेबल. आई मीन अगर आप जाओ साइट पर, ये नहीं है कि आप मतलब अगर आपको कुछ खरीदना हो, ये नहीं वो गॉड इट्स टू एक्सपेंसिव, ये कैसे खरीदूँ, नथिंग. इट इज़ वेरी अफोर्डेबल. एनी बडी कैन गो एंड बाई समथिंग. जी हाँ, मानसून कलेक्शन हमने एक कैंडी शॉप कलेक्शन हमने किया. कैंडी शॉप कलेक्शन है जहाँ पे कलर्स बहुत हैं. आई थिंक मानसून को सबको यही लगता है कि क्या पहने, बिकॉज पहले तो यू नो इतना यू नो सीज़न ऐसा है कि जहाँ पे थोड़ा बहुत यू नो कपड़े भी गीले हो जाते हैं, ये हो जाते हैं. सो वी मेड शो कि हमारे जो फैब्रिक्स है, दे आर क्विक ड्राई फैब्रिक्स, कलरफुल क्लोथ्स, हमारे जूते जो है इट्स परफेक्ट फॉर द रेनी सीजन. सो वी थॉट अबाउट ऑल दिस थिंग्स. आई रिमेंबर योर फर्स्ट सॉन्ग सिंगर सिंगर व्हेन यू वेयरिंग अ इंडियन ड्रेस. ड्रेस पहनना पसंद है मलाइका को? ऑफकोर्स. आई मीन काफ़ी मतलब अपॉर्चुनिटीज तो इतने मतलब आते नहीं, लेकिन वेन एवर देर इज एन अपॉर्चुनिटी आई ऑलवेज वेयर इंडियन. अगर मैंने कुछ खरीदा और मुझे हाँ बहुत वैसे बहुत टाइम ऐसे मैंने कुछ खरीदा है और फिर बाद में मुझे पता चला कि शायद काफ़ी ज़्यादा महंगा था या मैंने फालतू में मैंने कुछ खरीद लिया. ऑफकोर्स ऐसे तो सबको ये सारे तो हर एक लड़की को अगर आप पूछो तो वही सेम जवाब रहेगा. कम्फर्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट. कम्फर्ट कम्फर्ट कम्फर्ट. आई थिंक द फिनिक्स मार्केट सिटी इज़ वन ऑफ द फ्यू मॉल जहाँ पे सारे ब्रांड्स मतलब क्लोथिंग ब्रांड्स एक ही जगह में. एंड आई थिंक यहाँ में हमें एक अपॉर्चुनिटी मिला जहाँ पे हमारे जो द लेबल लाइफ के जो मर्चेंडाइज है हम दिखा सकते हैं. सो आई थिंक इट्स अ फैंटास्टिक. आई मीन यू कम हियर एनी टाइम एंड देयर आर पीपल आर ऑलवेज देयर शॉपिंग. और इस वक्त तो फिलहाल डिस्काउंट भी चल रहा है, 50% फ्लैट एवरीथिंग एट द मॉल. सो इट्स फैंटास्टिक. नहीं, आई एम स्टिल अ वर्क इन प्रोग्रेस. ये तो सब मतलब ये सब चल रहा है. मतलब ये नहीं है कि मतलब ये कर लिया तो सब कुछ मैंने कर लिया. नॉट एट ऑल. बहुत कुछ करना है मुझे लाइफ में. एंड आई थिंक दिस इज जस्ट वन ऑफ द एस्पेक्ट्स ऑफ माय लाइफ एंड आई एम रियली हैप्पी दैट आई कैन डू दिस. ऑल द बेस्ट फॉर योर लेबल लाइफ. थैंक यू. होप कि आपका ये ऑनलाइन फैशन शो बहुत आगे. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू.